राम राम दोस्तों, मैं दिखाना चाहूँगा कि मुंबई में कितनी ट्रैफिक की प्रॉब्लम रहती है। ये देख रहे हैं, पोर्ट का लाइन लगा हुआ है। आप सभी हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब जरूर करिएगा। मैं खुद इस ट्रैफिक में फंसा हुआ था। 10 किलोमीटर की दूरी 15 घंटे में तय किया। जब सर्वे पॉइंट पे पहुंचा तो मेरा कट ऑफ 9 बजे रात का था। 10 बजे मैं सर्वे पॉइंट पर ही पहुंचा। फिर मेल आया, फिर तब मेरा गाड़ी खाली हुआ। जेएनपीटी गेट ऐसा है कि हमेशा खाली रहेगा। जब जाम होएगा तो ऐसे ही जाम होता है 2 दिन 3 दिन के लिए। आज आज तो 4 कंटेनर शिप आया था, इसीलिए इतना ट्रैफिक लगा हुआ है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक सब्सक्राइब जरूर करें।